इसीलिए आप बुढ़े होने से पहले बहरे हो सकते हो। मजाक से हटके अगर आपने ये वीडियो एंड तक नहीं देखा तो मैं आपको एक साउंड सुनाऊंगा और जहां पर वो साउंड आपको नहीं सुनाई दे वो एज नीचे कमेंट्स में लिख देना। लेकिन वो साउंड सुनने से पहले अगर आप कोई बहरे नहीं हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। लाइक और सब्सक्राइब वही करेगा जो सब कुछ सुन सकता है, बहरा नहीं।